हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब बढ़िया होंगे और सब मज़े में होंगे और अपने घर पर सब सुरक्षित भी होंगे। आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसी रेसिपी बताने जा रही हूँ जो आपके ड्राई कफ को, ड्राई गले को बहुत रिलीफ़ देगी। आजकल सबको प्रॉब्लम चल रही है कि गला बहुत ड्राई हो रहा है, गला बहुत सूख रहा है। और अगर किसी को भी फ़ीवर हो रहा है, हम वो मेडिसिन्स ले रहे हैं तो उससे हमारा गला बहुत ड्राई हो रहा है। इवन खाँसी की प्रॉब्लम भी काफ़ी लोगों को सुनने में आ रही है। तो मैं आज आपको ऐसा कोई सॉल्यूशन बताने जा रही हूँ जिससे आपके गले को, आपकी खांसी को, आपके ड्राई कफ को, ड्राई थ्रोट को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 1 चम्मच देसी घी में 1 चम्मच बेसन लिया है। इसको अच्छे से भूनना है। बेसन कभी भी कच्चा नहीं होना चाहिए, वरना वो आपका गला और ख़राब कर सकता है। इसलिए बेसन को बहुत अच्छे से पहले भूनना है। ये देखिए मेरा बेसन ने घी छोड़ना शुरू कर दिया, लेकिन अभी भी ये भुना नहीं है। इसका कलर चेंज हो जाएगा तब ये बिल्कुल भुन जाएगा। मैं इसे अभी कंटिन्यूसली भून रही हूँ और आपको भी बहुत अच्छे से अपना बेसन भूनना है। इसका कलर ब्राउन हो जाएगा। देखिए मेरा बेसन भुन गया है। अब मैंने 1 कटोरी दूध लिया है और ये मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसे मैं कंटिन्यूसली चलाऊँगी थोड़ा सा। ये बहुत पतला पतला रखना है, मुझे गाढ़ा नहीं करना है इसको, क्योंकि तभी फ़ायदा करेगा आप लोगों को। अब आप इसमें शुगर ऐड करेंगे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, जितना भी मीठा आप रखना चाहते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और तो ये देखिए मैंने शुगर ऐड कर दिया है इसमें अकॉर्डिंग टू माय टेस्ट, जितना मुझे मीठा चाहिए। इसमें थोड़ा सा तेज़ ही मीठा अच्छा लगता है। ये बिल्कुल बनकर तैयार है। तो कैसा लगा आपको मेरा बेसन का ये शीरा? आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। आप हफ्ते में इसे 1 दिन ले सकते हैं, क्योंकि समर्स का टाइम चल रहा है। मैं रेगुलर नहीं कहूँगी, और विंटर्स में आप इसे हफ्ते में 3 दिन ले सकते हैं। लेकिन इसके ऊपर आपको कुछ भी गर्म लेना है, लाइक चाय, दूध, कॉफ़ी, गर्म, ठंडा कुछ भी नहीं। और इसके ऊपर पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। और आप चाहे तो बच्चों को भी दे सकते हो, ये कोई नुकसान नहीं करेगा। ये बहुत बहुत अच्छा है, बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इसे बनाकर देखिए, लीजिए, ट्राई करिए, आपको बहुत आराम देगा ये। आप आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।